गाइस, मैं हूं ज्योति आसवाल एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों आज की वीडियो में अनबॉक्स करने वाली हूं 5 फीट का लाइट ग्रीन कलर का टेडी बियर जो कि इसमें बंद है। मैं आपको इसे अनबॉक्स करके दिखाऊंगी, बताऊंगी कि इसकी फर क्वालिटी कैसी है, ये दिखने में कैसा है, इसकी हाइट कितनी और सबसे इंपॉर्टेंट कि क्या ये प्राइस के अकॉर्डिंग सही है नहीं। सो लेट्स स्टार्ट इट्स अनबॉक्सिंग। सो ये देखिए दोस्तों, निकल चुका है ये टेडी जो कि अभी रोड रोलर जैसा इसको पैक करके रखा गया। तो मैं इसको जल्दी जल्दी कट करती हूँ। हो जा कट। ये देख सकते हो आप, ये कुछ इतना बड़ा है और मैं आपको इसे पूरा ओपन करके दिखाती हूँ। तो ये देख सकते हो आप दोस्तों, ये कुछ इतना बड़ा टेडी है कुछ। और अब मैं आपको बता देती हूँ उसकी फ़र क्वालिटी के बारे में। तो इसकी फ़र क्वालिटी काफ़ी सॉफ्ट है। ये जो फ़र है ये वो फड़ी फड़ी वाला फैब्रिक है और इसका जो नोज़ है वाइट कलर का प्लस फैब्रिक है और ये वो आई थिंक कॉटन का जिसके अंदर रुई भरी हुई है। और इसके पैर वगैरह देख सकते हो आप, काफ़ी मोटे मोटे हैं, हाथ वाथ सब कुछ परफेक्ट है। और इसके पीछे दी हुई है चैन। यदि आप इसे धोना चाहते हैं तो आराम से इसकी रुई वगैरह को निकाल करके इसे धो सकते हैं। तो धोने में भी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, आराम से आप कवर को खींच सकते हो। अब मैं दिखा देती हूँ कि इसकी हाइट कितनी। मेरी हाइट है 5.5 फीट की और ये टेडी है 5 फीट का। सो लेट्स चेक। देख सकते हो आप, ये टेडी 5 फीट का एग्जैक्ट जैसा कि बताया गया था ये है, क्योंकि ये मेरा मतलब एटलीस्ट गला तक आ रहा है जो कि होना चाहिए था जितना कि। एंड ये मुझे बिल्कुल परफेक्ट लगा, इसकी हाइट विड्थ वगैरह सब कुछ परफेक्ट है। अब मैं आपको इसे आराम से बैठ करके इसकी बाकी की डिटेल्स देती हूँ। यदि आप इसे अपनी गर्लफ्रेंड को गिफ्ट करना चाहे तो आप कर सकते हैं, क्योंकि वैलेंटाइन डे अब आने ही वाला है। तो यदि आप ये उन्हें गिफ्ट करते हो तो कुछ यूनिक हो जाएगा, क्योंकि लाइट ग्रीन कलर का टेडी बहुत ही यूनिक कलर है, बहुत ही अच्छा भी लगेगा। और अगर आप 6 फीट का टेडी ग्रीन कलर का ही गिफ्ट करना चाहते हैं तो वो भी मैंने अपने चैनल पर अनबॉक्स कर रखा है, तो वो भी आप देख सकते हैं। इसका लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूंगी, आप उसे भी चेकआउट कर लेना। और मैंने अपने चैनल पर रेड कलर के, बेबी पिंक कलर के भी टेडी बियर्स अनबॉक्स किए 5 फीट के ही, तो उन्हें भी आप यदि लेना चाहो तो सारी की वीडियो का लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी। और अगर आप इस टेडी को लेना चाहते हो तो इसका बाइंग लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में ही मिलेगा, वहाँ जाकर के आप इसे ईजिली बाय कर सकते हो। और अगर आप मेरे लिंक से बाय करते हो तो आपको एग्जैक्ट सेम टू सेम टेडी मिलेगा जैसा कि मुझे मिला है। इसकी क्वालिटी वगैरह हाइट बिल्कुल ऐसी होगी। और अगर आप खुद से सर्च करके ले लेते हो तो हो सकता है इसकी क्वालिटी इतनी अच्छी ना हो जितना कि मुझे मिला है। बात करें कि क्या ये प्राइस के अकॉर्डिंग सही है, नहीं तो इसका प्राइस आप स्क्रीन पर देख सकते हो। मुझे ये प्राइस के अकॉर्डिंग बिल्कुल सही लगा, जितना कि ये बोला गया है उतना मतलब बिल्कुल परफेक्ट है। मैं इसे लेना प्रेफर करूंगी और आप लोगों को भी बोलूँगी कि आप इसे ले सकते हो, क्योंकि यदि आप मार्केट में से लेने जाते हो तो इतना बड़ा टेडी आपको अच्छे खासे दाम पर मिलेगा और इतनी अच्छी क्वालिटी भी नहीं मिलेगी उसकी, बट इसकी मिल रही है। सो जाइए और जाकर अपनी गर्लफ्रेंड को या फिर अपनी क्रश को या फिर अपनी बहन को, किसी को भी आप गिफ्ट करोगे, जिसे भी आप गिफ्ट करोगे उन्हें बहुत पसंद आने वाला है। सो आई होप गाइज आपको ये टेडी बियर बहुत पसंद आया होगा। अगर आपको ये टेडी बियर पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को एंड कमेंट में जरूर से बताइए कि ये टेडी आप ले रहे हो या नहीं। तो मिलती है अपने नेक्स्ट वीडियो में गाइज, तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय बाय।